نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بہت ہی شارٹ ٹائم پہ ہم نے یہ میٹنگ کا انعقاد کیا It is honored and I'm privileged to address all of you highly qualified and experienced professionals thank you very much indeed sir he is one of the dynamic vibrant fully committed and determined personalities we have ever seen particularly at the level of Pakistan Bar Council who's been so committed and gelled with the common lawyers and it's privileged and honor to have a reception at with you learned friends and all those lawyers who have supported him during the election campaign and subsequently that received him in a way as a one of the closest friends and lawyers ally in pursuit of achieving objectives of Pakistan Bar Council ek to ye hai ki peer sahab ke jitne hum haath mazboot kar sake chahe wo as a association ke taur pe hai personally hai ya collectively hai to ek cheez to ye hai باقی ایک دو اور بھی جو میرے ذاتی طور پہ ایک ہمارے ٹیچرز بھی ہیں پرانے وہ بھی شاہ صاحب جو پچھلی دفعہ وائس پریزیڈنٹ تھے انہیں بھی پیر صاحب تو خیر انہیں اچھے طریقے سے جانتے ہیں مجھے یہ بھی پتا ہے لیکن یہ ہے کہ جہاں جہاں ہمارے اپنے پرسنل انڈیویجول لنکس ہیں اس حوالے سے بھی پیر صاحب کے ہاتھ مضبوط کیے جائیں اس سے جتنا ہم لائرز کمیونٹیز کو کلیکٹیولی اور انڈیویجولی جتنا فائدہ پہنچا سکتے ہیں پاکستان کی بیس پہ میرا خیال ہے وہ بھی ایک بہت ہی اہم چیز ہوگی تو وہ بھی ہمیں پیر صاحب کو اس حوالے سے بھی وہ بات پہنچانی والی تھی وہ انڈیویجولی میں پیر صاحب سے ریکویسٹ کر کے ان دو تین چیزوں کا ذکر کروں گا باقی ایجوکیشن کے حوالے سے یا لائرز کی سکلز یا ٹریننگ کے حوالے سے کوئی سسٹم نہیں ہے پاکستان میں ایز سچ نہ ہی کوئی ریکوائرمنٹ ہے میرے خیال سے وہ لائسنس کی طرف تو ہم نہیں جا رہے لیکن یہ جو ایشو ہے پرسنل ڈیولپمنٹ کا اس کو بھی ایک انیشیٹو کے طور پہ آن دی آئی ایل اے پلیٹ فارم ہم پاکستان بار کاؤنسل کے سامنے رکھیں اور جو ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہے پروفیشنلی وہ چاہے یو کے کی سطح پہ ہو یا اس اسٹینڈرڈ پہ ہو وہ ہم کوشش کریں گے جو پرووائڈ کر سکتے ہیں وی آر ہیپی ٹو پرووائڈ دیٹ پرائمریلی یہاں سے اگر آپ کو کوئی کارپوریٹ اسپیکرس چاہیے یا ٹریننگ کے لیے کوئی پروفیسرز چاہیے تو دیٹ کین بی ارینجڈ پرائمریلی اینڈ دیٹ ول ہیو اے لاسٹنگ اینڈ اے ٹریمینڈس امپیکٹ آن دی ٹریننگ آف دی نیولی کوالیفائڈ لائرز ان پاکستان اینڈ اوور ٹو یو رانا صاحب تھینک یو ویری مچ انڈیڈ سر اب میں ریکویسٹ کروں گا مرزا صفدر اقبال صاحب چیئرمین انٹرنیشنل ریلیشنز کے وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں سر صفدر اقبال صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے اگین میں جناب شکر گزار ہوں پاکستان چیپٹر کے تمام ممبران جنہوں نے آج کا یہ پروگرام منعقد کیا اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت مشکل ٹائم ہے اس میں اکٹھے ہونا یا لوگوں کو آن لائن میں ورچولی اکٹھے کرنا بھی بہت مشکل ہو چکا ہے لیکن بہرحال یہ پروف کرتی ہے ہمارے لائرز کی جو کمٹمنٹ ہے اور جو ان کا ایک کام کرنے کا طریقہ ہے یا کنڈکٹ ہے کہ وہ جس چیز یا جس پوسٹ کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اس کے لیے سنسیئر ہوتے ہیں اب اسی بات سے میں ذرا ماضی میں جاؤں گا کہ پیر مسعود چشتی صاحب سے ہمارا ایک طویل عرصے سے یہ پیار اور محبت کا تعلق ہے اور انہیں ہم نے ہمیشہ ان کے کام میں ایک پروفیشنل اور جو کمٹمنٹ کے جو ورڈ پورا کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ویسے پایا ہے بہت سارے ایسے جگہوں پہ ہمیں
जहाँ पाकिस्तान बार या हाई कोर्ट बार या किसी भी बार की जरूरत हुई है, पीर साहब ने ओवरसीज जो पाकिस्तानी प्रैक्टिसिंग लॉयर्स हैं जो यहाँ काम कर रहे हैं उन्हें पीछे नहीं छोड़ा। इसलिए एक एक तवील अरसे से जो हमारी आजमूदा चीजें हैं, तो हम समझते हैं कि ओवरसीज टेरिटरीज में जहां जहां भी हम ओवरसीज प्रैक्टिसिंग लॉयर्स बैठे हुए हैं, पीर साहब या उन जैसे लॉयर्स को जहां भी हमारी जरूरत होगी, हम एक सेकंड या एक मिनट के नोटिस पे खड़े हो जाएंगे और इंशाल्लाह हमारी तरफ से कभी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। अब जहां तक ताल्लुक है, पीर साहब जो पाकिस्तान बार के माशाल्लाह मेंबर बने हैं, हमारे तो खैर पहले ही पीर साहब प्रेसिडेंट हैं, बहुत रिस्पेक्ट है और हम जानते हैं कि पीर साहब की कैपेबिलिटी, उनका प्रीवियसली रिकॉर्ड, उनकी बहुत सारी मुल्क के लिए खिदमात और जो हम बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर उसको एक्नॉलेज करते हैं जो वो कर रहे हैं या पीछे उन्होंने की हैं, वो माशाल्लाह उनके लिए कोई अल्फाज नहीं है। तो पाकिस्तान बार में अब हमें, हम फील कर रहे हैं पाकिस्तानी, मैं बहुत सारे पाकिस्तानी ओवरसीज प्रैक्टिसिंग लॉयर्स को इन लास्ट दिनों में मिला हूँ और वो कह रहे हैं कि अब तो पाकिस्तान बार हमारा अपना है जब से पीर साहब जो है वो कामयाब हुए हैं। तो इसमें कोई शक नहीं, पाकिस्तान बार एसोसिएशन का मेंबर बनना, फिर फाइनेंस कमेटी का चेयरमैन बनना और फिर एक ऐसा शख्स जो हर चीज प्रोफेशनलिज्म को सामने रख के करता है या उन चीजों को आगे लेके जाने में अपने लॉयर्स को, कलीग्स को मदद करते हैं, इसमें कोई शक नहीं, ये बहुत बड़ी हमारे लिए फख्र की बात है। बाकी पीर साहब को मुबारकबाद तो हर तरफ से, मुख्तलिफ सोर्सेस से, मीन से आ रही है, लेकिन हम समझते हैं कि ये हम लोग मुबारक के मुस्तहिक हैं जिनका एक तवील अरसे से पीर साहब से मोहब्बत है, प्यार है और आज हम समझ रहे हैं कि हमारे न सिर्फ पाकिस्तानी जो वकला वहाँ काम कर रहे हैं उनके राइट्स के लिए पीर साहब एक ऐसा डोर है जिसमें हम जाके नॉक कर सकते हैं, बल्कि ओवरसीज प्रैक्टिसिंग लॉयर जो इंग्लैंड में है या दूसरे किसी कंट्री में भी हैं, इंशाल्लाह ये हेल्पफुल साबित होंगे। बाकी इंशाल्लाह जल्द हालात ठीक होते हैं तो पीर साहब की इस कामयाबी पे हम लंदन में एक प्रोग्राम रखेंगे जिसमें बकायदा एक हमारा इवेंट होगा। सिर्फ ये पेंडेमिक की वजह से या कोविड की वजह से अभी हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं, तो इंशाल्लाह उस प्रोग्राम में हमारे बकायदा जो ऑनरेडी तरीकाकार है वो हम अडॉप्ट करते हुए पीर साहब को वेलकम करेंगे। अब तक के लिए मैं इतना ही कहूँगा, बाकी बहुत शुक्रिया जुबैरी साहब का, प्रेसिडेंट लाहौर और प्रेसिडेंट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जनाब लतीफ साहब और जनाब हमारे जो अकाउंटेंट हैं आईएलए के प्रेसिडेंट, बाकी जुहैब जुबैरी साहब। तो बाकी मैं सामने देख रहा हूँ, मेरा ख्याल है मेरा तारुफ नहीं है तो इनको भी सॉरी जी जी, ये तो तारुफ है, बहुत पुराना तारुफ है, लंदन से तारुफ है, माजरत सर। अच्छा, तो आज के लिए जनाब मेरे यही अल्फाज हैं, इंशाल्लाह आगे मजीद फिर हम पीर साहब को सुनेंगे, उनका आज टाइम है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया सर सत्यकुमार साहब, आपका इतना मोहब्बत भरा इजहार, पीर साहब के इत्माद और इन पे इतना जो है आपका हमेशा से रहा इनके साथ प्यार। मैं समझता हूँ कि माली बड़ी ऑनर की बात है कि पीर साहब जब लाहौर हाई कोर्ट के प्रेसिडेंट रहे तो उनकी जो सर्विसेज हैं वो आज भी लोग उनको सुनहरे रूप में याद करते हैं। तो पीर साहब का आना वाकई के आईएलए के लिए एक बहुत ही ऑनर की बात है और हमारा आईएलए अब पाकिस्तान बार कौंसिल तक हमारी एक्सेस हुई है, इसकी रिकग्निशन हुई है, तो हम इमरान के लिए बड़ी फख्र की बात है, ऑनर की बात है। तो अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा कारी हबीबुर रहमान जुबैरी साहब से, प्रेसिडेंट पंजाब पाकिस्तान चैप्टर से, कि वो अपना हयात का इजहार करें। बहुत शुक्रिया सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल नबी करीम। मैं आज बड़ा मशहूर हूँ अपने सदर जनाब सजाद कैनी साहब का, मोहतरम जनाब मलक वाजिद साहब का, रुमाना कौशल साहिबा का और जनाब सफदर इकबाल साहब का, फहीम गौहर साहब का, कामरान शरीफ साहब का, नईम शेख साहब का, अरशद खान साहब का,
कामरान खालिद साहब का, आदिल खान साहब का, जुबैर अवान साहब का, अरमान आलम साहब का, राशिद असलम साहब का, मोहसिन मलक साहब का, मेरे भाई शाहिद सिंधु साहब का, मोहतरमा लता शर्मा साहिबा का, जुबैर अवान साहब का, मोहसिन मलक साहब का, मोहतरमा हिना मीर साहिबा का, डॉक्टर मजहर साहब इलाही साहब का, इमरान यूसुफ साहब का, और अपने हमारे पाकिस्तान से जनाब इब्रार शेख साहब का, राना रोहेर असगर साहब का, औरंगजेब साहब का, मोहम्मद कामरान शरीफ साहब का, अरमान आलम साहब का, आशिक अली राना साहब का, खालिद घुमन साहब का, सजाद रब्बानी साहब का, फखर मलाना साहब का, अब्दुल लतीफ़ साहब का, कि आज हम सब दोस्तों को अल्लाह पाक ने ये मौका अनायत फरमाया कि हम सब दोस्त इकट्ठे हों और इकट्ठे होके अपने पाकिस्तान चैप्टर के जो आईएलए के सदर है मोहतरम हमारे पीर मसूद चिश्ती साहब, उनको वेलकम करें। आज हमारे लिए सबके लिए फ़ख्र की बात है कि हमारा एक भाई, हमारा एक दोस्त जिसने 85 से अपना आगाज़ किया और कोई साल कोई दिन ऐसा नहीं छोड़ा जब कोई ना कोई इन्होंने दिन ना हो, और ये हम सब लोगों के लिए, पूरे पाकिस्तान के लॉयर्स के लिए, पूरे दुनिया के लॉयर्स के लिए एक मिसाल है कि आपने शुरू से माशाल्लाह सुमा माशाल्लाह किसी ना किसी ओहदे के ऊपर आप रहे। आपको अल्लाह ताला ने जब लॉ सेक्रेटरी बनाया, जब भी अल्लाह ताला ने आपको बहुत इज्जत से नवाजा कि हम सब लोग उस वक्त ही वकला बरादरी ये समझती थी कि अगर हमारी आवाज़ कहीं सुनी जाएगी तो हम सर के पास जाएंगे और सर हमारी आवाज़ सुनेंगे। फिर उसके बाद आप मेंबर पंजाब बार कौंसिल रहे, जब भी आपके सब लोगों को आप पर बड़ा मान और फख्र रहा। सबसे ज़्यादा जो बात आपने की, जब आप हाई कोर्ट बार के सदर बने तो आपकी सादगी, आपकी मोहब्बत, आपका अखलास, आपका प्यार, आपका दोस्तों के साथ रवैया इतना अच्छा था कि ऐसा लगता ही नहीं था किसी को कि हम प्रेसिडेंट से मिलने जा रहे हैं, और ऐसा लगता था हर आदमी को कि भाई से मिलने जा रहे हैं। छोटा है तो वो समझता था बड़े भाई से मिलने जा रहा हूँ, और बड़ा है वो समझता था कि मैं अपने एक भाई, अपने एक दोस्त, अपने एक भाई से मिलने मुलाकात के लिए जा रहा हूँ, और सर उसको मुकम्मल प्रोटोकॉल देते थे। सर मैं आपको बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज अल्लाह ताला ने हमें वो मौका दिया कि आप पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबर मुंतखब हुए, और इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह ताला हमारी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह वो मौका भी जल्द लाए कि आप वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल मुंतखब हों इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह ताला, और ये सब चीज़ आईएलए के लिए होगी। मैं सर से जहाँ सर को मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ, वहाँ सर के ऊपर एक जिम्मेदारी भी है कि हमारे पाकिस्तान से बाहर के जो हमारे दोस्त हैं और वो लाहौर में या दूसरे हाई कोर्ट्स में रजिस्टर्ड हैं, उनकी अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर किसी किस्म की कोई फाइल्स रुकी हुई हैं उनके लिए मैं अपने मेंबर साहब से कहूंगा कि कोशिश करें, क्योंकि वो हमारे भाई जब यहाँ पाकिस्तान आते हैं तो उनका एक विजिट होता है या दो विजिट होते हैं, वो एक दो विजिट के अंदर आके तो अपना यहाँ इंटरव्यू दे सकते हैं, लेकिन अगर उनको बार बार बुलाया जाए तो उनके लिए बहुत मुश्किल का काम है। तो इसके लिए सर पाकिस्तान बार कौंसिल में कोशिश करें कि आसानी का मामला हो जाए, हमारे जो दोस्त भाई आईएलए से रिलेटेड हैं उनको खसूसी तौर के ऊपर कि जब वो पाकिस्तान आए और वो दूसरे मुल्क से पाकिस्तान आए और पाकिस्तानी होने की वजह हैसियत में जब वो लाहौर हाईकोर्ट के बार के मेंबर भी हैं, और ना सिर्फ मेंबर हैं बल्कि प्रैक्टिसिंग लायर हैं लाहौर अपने पंजाब में या सिंध में या बलूचिस्तान में या सरहद में कहीं भी, तो इसके लिए मेरी सर से गुजारिश होगी। और इस दुआ के साथ कि जो आज मेरे सदर ने साजिद कियानी साहब ने किया है और जनाब सफदर इकबाल साहब ने किया है, इसके लिए मैं बड़ा मशकूर हूँ कि उन्होंने आज हमें टाइम दिया पाकिस्तान वालों को कि हम पीर मसूद चिश्ती साहब के लिए ये वेबिनार कर सकें, क्योंकि जिस वक्त से गुजर रहे हैं वो वक्त ऐसा है कोविड-19 में है, और कोविड-19 के अंदर बहुत से लोग परेशान हैं, बहुत से हमारे साथियों की इंसानों को जाने गई हैं, हम उनके सबके साथ हमदर्दी करते हैं और उनके लिए दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला जो बीमार है उन्हें शिफा अता फरमाए, और जो दुनिया से जा चुके हैं इंसान या अल्लाह पाक जो तेरे पास पहुंच गए हैं
उन पर अपनी रहमत का मामला फरमाए और अल्लाह ताला हमें वो मौका दे कि हम आज जैसे ऑनलाइन बात कर रहे हैं, हम जैसे मेरे भाई सफदर इकबाल साहब ने कहा कि हम इकट्ठे बैठे हैं और इकट्ठे बैठ के बात कर सकें और आपको मुबारकबाद आप मुकम्मल तौर पर दे सकें। इसी अल्फाज के साथ मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ दोबारा अपनी पूरी टीम का और ज़ुहैब रहमान साहब का कि इन्होंने आज ये वेबिनार के लिए हमारा साथ दिया। थैंक यू वेरी मच सर, जज़ाकअल्लाह। जी बहुत शुक्रिया सर आपके बहुत बड़े ख्यालात का। मैं अब दावत देने से पहले पीर साहब के अदायब में एक शेर पेश करूंगा। नगाहें सुखन जानपुर सोज ये रहते सफर मीरे कारवां के लिए, आंखें ये बताती हैं कि फकीरों में रहा है ये शख्स मोहब्बत के सफीरों में रहा है। मेरी मुराद अब मैं दावत दूंगा पीर मसूद चिश्ती साहब से है, जो हमारे लिए बड़ी एजाज की बात है कि वो मेम्बर पाकिस्तान बार कौंसिल इलेक्ट हुए, चेयरमैन फाइनेंस कमेटी पाकिस्तान बार कौंसिल इलेक्ट हुए, एग्जीक्यूटिव मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल इलेक्ट हुए। जो इनका प्रीवियस हिस्ट्री है सबको मालूम है कि इनकी सादगी और आइजी है, चाहे वो जूनियर लॉयर हो चाहे वो सीनियर हो, इनके चेहरे पे वही मुस्कुराहट वही मोहब्बत वही शफकत हमेशा से वही चलती आई है। इनकी जिंदगी में कभी भी कोई चेंजिंग नहीं देखी गई, अल्लाह ने इनको इसलिए ही नवाजा है। तो मैं अब दावत दूंगा पीर मसूद चिश्ती साहब से कि वो अपने हालात का इजहार फरमाए। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया अशिक अली नाना ने इतने अच्छे अल्फाज मेरे लिए कहे। मैं शुक्रगुजार हूँ ख़ास तौर पर अपने भाई हबीबुर्रहमान ज़ुबैरी साहब का, ज़ुहैब का, अशिक अली नाना, हसन भाई, लतीफ़ भाई, साकिब चिश्ती साहब, और जिन्होंने इसका इस काम जो आज इन्होंने रिसेप्शन दी है मेरे लिए, इन्होंने इसका आगाज़ किया। और ख़ास तौर पर हमारे चेयरमैन, मैं तो कहता हूँ कि मेरे तो वैसे फॉर लाइफ चेयरमैन है मिर्ज़ा सफदर इकबाल साहब, उनका शुक्रगुजार हूँ, कैनी साहब का शुक्रगुजार हूँ, और तमाम अहदेदारान और मेम्बरान आईएलए सब का शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने आज मिल बैठ के बैठने का मौका फराहम किया और एक दूसरे को इस कोविड के दिनों में भी आमने सामने देखकर खुशी हो रही है कि चलो किसी तरह हम इकट्ठे हुए और बैठे। ये अल्लाह का करम है, आप सब भाइयों की दुआएं हैं कि अल्लाह ने कामयाबी दी, ये मेरी नहीं है आप सब की कामयाबी है। आप सब भी, हम सब भी मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल है इंशाल्लाह ताला। जैसे ज़ुबैरी साहब ने अभी फरमाया, सदर भाई आपको इल्म, आपके इल्म में है, पहले भी हम कोशिश करते रहे हमारे जो ओवरसीज लायर्स दोस्त हैं उनके लिए सुप्रीम कोर्ट की मेंबरशिप के लिए, सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस के लिए, उसमें कुछ चीज़ें रुकावट थी या रूल्स बनने थे, चूँकि यहाँ अपना एक इन्होंने निज़ाम बनाया हुआ है कि लोकल जो हाई कोर्ट के इतने केसेस जिसने किए होंगे, इतनी उनकी जजमेंट्स होंगी, इतनी उसकी स्टैंडिंग होगी, उसके बाद ये बन सकेगा। तो इंशाल्लाह मैं आपके प्लेटफॉर्म से ये वादा करता हूँ कि अपने तई मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उसमें कोई इस तरह का हम अमेंडमेंट करवाएं या कोई ऐसी उसमें चीज़ अपनी तरफ से कोशिश करके डलवाएँ कि जिसमें जो लोग उस अरसा इतना अरसा जितना अरसा यहाँ उनको दरकार होता है सुप्रीम कोर्ट का वकील बनने के लिए, उतना अरसा वो लंदन की हाई कोर्ट में वकालत कर रहे हों और उनके उसी तरह के केसेस रिपोर्ट हों जिस तरह यहाँ चाहिए होते हैं और उतने ही केसेस उन्होंने वहाँ किए हों जितने यहाँ चाहिए होते हैं, तो उनके लिए उनको भी वो शर्त ये ख़त्म करके कि वो पाकिस्तान में ज़रूर काम करें और ज़रूर यहाँ के केसेस दें, उनके वहाँ के केसेस जो हैं उन पर डिपेंड करते हुए तो उनको भी एक मौका फराहम किया जाएगा और वो भी पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट बार के लाइसेंस लेने के काबिल हो सके। इंशाल्लाह मैं अपने तौर पर कोशिश करूंगा ज़रूर। और बाकी जो जनरल मुकला बरादरी है उसके लिए तो ज़ाहिर है मैं तो 24 घंटे हर वक्त हर किसी के लिए हाज़िर होता हूँ, जिसको जानता हूँ उसके लिए भी हाज़िर हूँ, जिसको नहीं जानता उसके लिए भी हाज़िर हूँ। इतने फ़ोन आते हैं मैंने कभी नहीं पूछा, वो नाम बताता मैं फ़लाँ वकील बोल रहा हूँ, कभी नहीं पूछा कहाँ से है कौन है, जो मैं कर सकता हूँ वो मैं कर देता हूँ और करना भी चाहिए, क्योंकि अगर कोई फ़ोन करता है तो ज़ाहिर है किसी न किसी आसमीद पर ही बंदा करता है या कोई आता है तो
किसी आस पे ही आता है। मैं समझता हूँ वैसे भी अल्लाह ताला का ये करम है कि जब आपसे कोई बंदा अपने काम के लिए आया या कुछ कहे मेरा ये काम करना है, तो वो अल्लाह का खसूसी करम होता है उस बंदे पे, इसके बाद उसके बंदे आते हैं काम करवाने के लिए। और मैं इंशाल्लाह ये 5 साल हैं, अल्लाह ताला सेहत दे, सबको ज़िंदगी दे, और इस कोविड से तमाम दुनिया को अल्लाह ताला निजात दिलाए और इसका खात्मा फरमाए, आमीन। इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि जिस तरह माजी में मैंने सबको साथ लेके चलाऊं, इसी तरह आगे भी सबको साथ लेके चलूं। और वकला बरादरी को ख़ास तौर पर मैं चाहता हूं कि जिस तरह मैंने वकालत जब शुरू की थी उस वक्त तो बाकायदा एक ट्रेनिंग होती थी, तमाम जो नए लड़के हैं वो जाते थे उस्ताद के पास, 3 साल 2 साल रहते थे, काम सीखते थे, उसके बाद कोई सोचते थे मैंने इंडिपेंडेंट काम करना है, जब वो किसी काबिल हो जाते थे। अब अलाजरा उससे मुख्तलिफ हो गए हैं, लेकिन मैं सब बच्चों से यही कहता हूँ कि आप अगर यहाँ दिल लगा कर मेहनत करेंगे तो कल को मेरी जगह पे उन्होंने आना है, जुबैरी साहब की जगह पे उन्होंने आना है, आशिक अली की जगह पे उन्होंने आना है, हम आगे जाएंगे वो पीछे वो आ जाएंगे, लेकिन जो मेहनत करेगा आएगा वही। जो ये समझेगा कि मैं शॉर्टकट लगा लूँ, वो शॉर्टकट में कोई वक्ती तौर पर शायद उसके कोई पैसे आ जाए या उसका कोई मामला हल हो जाए, लेकिन इन द लॉन्ग रंग वो बड़ा अच्छा वकील या इस तरह अच्छा नाम पैदा नहीं कर सकेगा। तो मैं कोशिश करूँगा जितने बच्चे नए आते हैं उनकी कुछ तरह की ट्रेनिंग सेशन करवाएं कि वो भी अपना कोई उसी तरह के ही मेहनत करें और दिल लगा कर काम करें जिस तरह हमारे टाइम में होता था और लोग करके आए हैं। बाकी जो आपने अभी मिर्जा सफदर साहब ने बात की लंदन में कॉन्फ्रेंस की, तो मेरी तरफ से तमाम जो हमारे अहदेदारान हैं उनको दावत है कि वो पाकिस्तान तशरीफ लाएं, यहाँ हालात अल्लाह ताला ने कुछ बेहतर रखे हुए हैं, और मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला का खसूसी करम है हमारे इस मुल्क पर, इस कौम पर, कि यहाँ कोविड के बावजूद ज़िंदगी जो है रवा है, लोग अपने काम पे निकलते हैं आते जाते हैं, फैक्ट्रीज खुली हैं, कारोबार खुला हुआ है, हर लोग अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा है। तो आप लोगों को मेरी तरफ से दावत है कि आप यहाँ आए, हम आपकी रिसेप्शन के लिए एक फंक्शन यहाँ रखते हैं, जब भी आप टाइम देंगे गर्मियों के दिनों में अप्रैल के बाद, तो इंशाल्लाह हम सारे मिलकर आपको वेलकम करेंगे और आपका एक अच्छा प्रोग्राम कराएंगे यहाँ पाकिस्तान में। उसके बाद जब हालात बेहतर हुए तो आपके पास भी ज़रूर आएंगे, लेकिन पहले आप यहाँ आए। सब दोस्तों का मैं एक दफ़ा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ, और जुबैरी साहब का ख़ास तौर पर, इन्होंने बड़ा पुरतकल्लफ हमें जनाब दावत भी दी और सब दोस्तों का एक दूसरे से हमें मिलाया, थैंक यू वेरी मच। अब सर मैं गुजारिश करूंगा कि हमारे जो भी दो दोस्त जिन्होंने हमें लिंक पे ज्वाइन किया हुआ है और ऑनलाइन है, अगर वो अपने भी हालात का इजहार करना चाहते हैं या पीर साहब के साथ मुहातब होना चाहते हैं, तो अपने तौर पे वो वन बाई वन अपना पीर साहब से मुहातब हो सकते हैं। शुक्रिया सर, मैं थोड़ा सा लेट हो गया था, अगर मुझे इजाजत हो तो बात कर सकता हूँ। इमरान शेख साहब हमारे साथ ज्वाइन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में करीबी दोस्त मेरा क्लास फेलो था, उसकी सडन डेथ हो गई थी, मैं जनाजे में था, लेट हो गया, इसलिए मैंने लेट ज्वाइन किया, मैं माजरत चाहता हूँ। तो दूसरी बात ये है कि पीर साहब शायद बताना भूल गए हैं कि पीर साहब ने अपनी वकालत का जो स्टार्ट वो आरीवाला से ही किया था। तो हमारे तो लीडर हैं, हमारे भाई हैं, हमारे लिए तो बहुत बड़ी एजाज की बात है, जैसे आईएलए के लिए एजाज की बात है वैसे आरीवाला के लिए भी एजाज की बात है, और हमेशा इन्होंने दस्त शफकत रखा है। पीर साहब जब प्रेसिडेंट का इलेक्शन इन्होंने लड़ा था तो इनके मुकाबले में हमारे एक अजीज खड़े थे, शेख साहब थे वो, तो हमने उनको रिफ्यूज करके पीर साहब के साथ हमने साथ दिया और हर तरह से इनके साथ कोऑपरेट किया, क्योंकि हम अपना लीडर तस्लीम करते हैं पीर साहब को। तो बस मैं तो बहुत इनको जो है मुबारकबाद पेश करता हूं, और सफदर इकबाल साहब और कियानी साहब और जितने मेरे भाई बैठे हुए हैं, जुबैरी साहब हैं, आशिक राणा साहब हैं, राणा रुहेल साहब हैं और मौलाना साहब हैं, ये सब दोस्त हैं और बहुत मोहब्बत करते हैं, ये हमारे सब
अनमोल हीरे हैं, अनमोल मोती हैं जो पाकिस्तान में बैठे हैं, और हमारे इस जो एक माला बनती है मोतियों की, उनके ऊपर एक जो सबसे बड़े मोती होते हैं वो लंदन में बैठे हैं हमारे भाई। तो हमारे लिए ये काबिले फख्र बात है कि हम आईएलए के मेंबर हैं और ऐसे अनमोल हीरे हमारी इस माला में शामिल हैं कि जो हम जिन पे हम फख्र कर सकते हैं। तो पीर साहब की नज़र एक शेर करना चाहूँगा, अल्लामा इकबाल का शेर है कि हजारों साल नरगस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। बहुत शुक्रिया। थैंक यू शेख साहब, थैंक यू। अरे वाला आपको पता ही है, ये तो बार बार मैं कहता हूँ, मेरे लिए फख्र की बात है कि इतने अच्छे शहर में मैंने अपना बचपन गुजारा है। और वो वैसे भी हर किसी को जन्मभूमि तो किसी को नहीं भूलती, जहाँ मर्जी को चला जाए। एक दफ़ा मैं इंडिया गया, शुरू शुरू में जब मेंबर पंजाब बार कौंसिल बना, तो वहाँ से जितने पंजाब में गया, चंडीगढ़ में, वो जाहिर है यहाँ से लोग माइग्रेट होके गए हुए थे सारे, तो उन्होंने एक ही फरमाइश हर बंदा करता था कि हमें, हम बूढ़े हो रहे हैं, हमारी ज़िंदगी में अगर मौका मिले तो हमारी जन्मभूमि हमें दिखा दें, हम वहाँ जाना चाहते हैं। तो जाहिर है आपसे एक मोहब्बत का रिश्ता है, आप तो छोटे भाई हैं, आपसे एक खसूसी प्यार मोहब्बत है, हमेशा ही रहेगा इंशाल्लाह। और ये दुरुस्त बात है कि आपने शेख साहब को रिफ्यूज़ किया मेरे मुकाबले में और मेरे साथ कंपेन की। हम आगे बाबुल नगर गए, अरे पाक पतन शरीफ गए, अरे वाला में लाहौर में आप आते रहे। और ये भी एक बड़ी मैं समझता हूँ इजाज़ की बात है मेरे लिए आरिफ आला के हवाला से कि मेरे जो मुखालफ उम्मीदवार थे उनको बार एसोसिएशन वालों ने कहा भी आप यहाँ तशरीफ ना लाएं, ये ना हो कि आपसे कोई प्रॉब्लम हो जाए। वो वहाँ गए ही नहीं है और पूरे के पूरे जितने वोट थे सारे, एक वोट भी बाहर नहीं गया, सारे वोट ही मुझे पड़े। बहुत शुक्रिया आपका भी और सारे दोस्तों का। जी अपना रोहिल साहब, रान साहब बैठे हुए, आप भी अपना कोई हालात का ज़ाहिर फरमा लें। जी थैंक यू सो मच आशिक भाई। जी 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 थैंक यू आशिक भाई। फर्स्ट ऑफ ऑल जब से वकालत में आए हैं पीर साहब का शफकत हाथ हमेशा हमारे मेरे सर पे रहा है और हमेशा इन तीनों से गाइडलाइन ली है। और सबसे बढ़ के पीर साहब जब प्रेजेंट थे तब मैं नया नया आया था, तब तो इतनी इंट्रैक्शन नहीं थी इनके साथ, लेकिन जूँ जूँ ये उसके बाद टाइम गुजरता रहा है डे बाई डे इनसे मोहब्बत बढ़ती रही है। अल्लाह ताला ने पीर साहब को हर ओहदे से नवाजा है, अल्लाह ताला ने खास करम अल्लाह ताला का पीर साहब पे। पीर साहब मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि आप मेंबर पाकिस्तान बन गए हो, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको वाइस चेयरमैन बनाए, खास तौर पे लॉ कॉलेजेस पे आप जरा कोशिश कीजिएगा, उन पे जरा ज़्यादा फोकस कीजिएगा, क्योंकि वो डायरेक्ट पाकिस्तान बाहर के नीचे आते हैं, उन पर कोई इस तरह का कोई लॉ कोई करें कि जिससे जिससे वो जो स्टूडेंट वहां से निकले और वो अच्छा वकील ऑलरेडी उसको कुछ पता हो। तो ये काइंडली मेरी रिक्वेस्ट है, आप ज्यादा से ज्यादा विजिट कीजिएगा कॉलेजेस का। और उसके बाद जब पीर साहब हाई कोर्ट में हमें गाइड करते रहते हैं, तो बस मैं इतना कहूँगा अल्लाह ताला नबी के सदके पीर साहब को जिंदगी दे से दे तंदुरुस्ती। जी अस्सलाम वालेकुम। अभी पहले जो है सफदर भाई वेलकम, आपने ज्वाइन किया, मैं स्टार्ट में जो है ऑनलाइन हो गया था लेकिन टाइम की वजह से, मुझे खुशी हुई कि मुझे ज्यादा वक्त मिला अपने दोस्तों के साथ, आशिक अली राणा साहब के साथ, पीर साहब के साथ, अभी सजाद कियानी साहब से भी काफी अर्से बाद जो है इंट्रैक्शन हुआ। तो जनूबी पंजाब की साइड से जो है मुल्तान साइड से मैं बहुत खुश हूँ कि पीर साहब जो है वो मेम्बर पाकिस्तान बार कौंसिल जो है वो सिलेक्ट हुए हैं। अभी पीर साहब बता रहे थे कि जनूबी पंजाब से अच्छा वोट मिला है उनको, तो ये हमारे मेंबर पंजाब बार कौंसिल जो थे उनकी मेहरबानी थी कि उन्होंने जो है पीर साहब को इस एजाज से नवाजा, तो हमारे लिए इंतहाई खुशी की बात है। बाकी रोहेल साहब की जो अभी एक बात थी, पीर साहब मेरी गुजारिश भी यही है कि अभी ये जो लॉग एक्ट का इशू एक चल रहा है, मैं क्योंकि हायर एजुकेशन कमीशन को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ भावलपुर और मुल्तान बेंच पे, तो ये बच्चे जो हैं वो बाईपास करने की कोशिश करते हैं कि जी हमें 30 नंबर से लाइसेंस दे दें, 40 से दे दें, तो वो 50% वाला जो इशू है वो भी क्योंकि कोर्स में भी चल रहा है, तो इसको काइंडली जो है मेरा ख्याल यही है कि 50% को ही रहना चाहिए और जो इसकी है मामला
वो उसको मजीद बेहतर करने चाहिए ताकि हमारी कम्युनिटी में जो बंदा भी आए लॉ करके तो वो कॉम्पिटेंट होना चाहिए। ये ना हो कि हर बंदा जो है, जैसे पहले एक रूटीन चल रही थी वो यहाँ पे जो है इन होता है और फिर हमारे लिए भी प्रॉब्लम्स होते हैं, लॉ से उनका कोई ताल्लुक भी नहीं होता, उनको इल्म भी नहीं होता। तो मैं भी यही एक गुजारिश करूंगा कि सर ये एजुकेशन खासतौर पर हमारी जो लीगल एजुकेशन है इस पर तवज्जो दें प्लीज सर आप, क्योंकि वहां पहुंच गए हैं हमारे हाईएस्ट फोरम पे। तो अल्लाह ताला से हम दुआगो भी हैं कि आप हमारा जो है मतलब है सरपरस्त आला भी हैं, आईएलए के प्रेसिडेंट पाकिस्तान के भी हैं सर, तो जहां कहीं आपको सर हमारी जरूरत पड़ेगी हम आपकी एक आवाज पे लबैक कहेंगे, आपके साथ हैं सर, हम खड़े होंगे और आपको हम आपने आप हमें बाजू पाएंगे सर इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला आपको सेहत दे सर, और हमारी ये दुआ है कि आप बहुत जल्द जो है सर वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल बने। अल्लाह ताला आपको सेहत दे सर, खुशी दे और हंसता मुस्कुराता रखे। हमारे दरमियान मौजूद हैं हालत नवाज गुमन साहब जो प्रेसिडेंट है सियालकोट से, वो कुछ अपनी मसरूफियात की वजह से थोड़ा लेट उन्होंने हमें ज्वाइन किया, आज के वो होस्ट हैं हमारे साथ, वो मौजूद थे लेकिन वो उन्हें जाना पड़ा। तो मैं आप रिक्वेस्ट करूँगा हालत नवाज गुमन साहब से कि वो पीर मसूद चिश्ती साहब के हवाले से अपने चंद कलमात का इजहार फरमाए। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, बल्कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने अपनी मोहब्बतों के सदके मेरे लीडर और मेरे बड़े भाईजान पीर मसूद चिश्ती साहब को, जो मेरी बहुत बड़ी पुरानी ख्वाहिश थी कि मेंबर पंजाब पाकिस्तान बार कौंसल बनाया। दूसरी बात यह कि मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपना जुबैरी साहब का कि जिन्होंने आज इंटरनेशनली इस चीज़ को हाईलाइट करने का मौका दिया और दोस्तों के साथ इंटरनेशनल लेवल पे एक जनरल डिस्कशन पे इस फोरम को ओपन किया कि अपनी राय दें और पीर साहब को हमारा दस्ते बाजू होते हुए कुछ करने के लिए कुछ कहें, ताकि इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूं कि हमारे यहां पे 10-11 मेंबर्स हैं पाकिस्तान बार काउंसिल पंजाब के, जिनमें से मेजॉरिटी में पीर साहब एंड साथी हैं, लेकिन मैं उनमें से भी अपने अल्लाह ताला के फजल व करम से टॉप पे अपने पीर साहब को समझता हूँ, इसलिए कि प्रोफेशनल हैं और मैं पुराना जानता हूँ कि मोहब्बत रखने वाले हैं प्रोफेशनल प्रोफेशन के लिए अपने छोटे भाइयों के लिए और काम करते हैं, इसलिए मैं समझता हूं कि ये भी सबसे बड़ा क्रेडिट है कि आईएलए के प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान के, और आईएलए बहुत अच्छा काम करने जा रही है। पिछले दिनों में भी कुछ वेबिनार में भी डिस्कस हुआ, आज भी मैं भी कुछ देर पहले ज्वाइन किया है, मैं माफी चाहता हूं इस चीज़ की, एक तो कि आईएलए पे भी बहुत ज्यादा इम्प्रूवमेंट्स की जरूरत थी जिसमें पीर साहब हमारा साथ देंगे और अपनी लीडरशिप में हमें साथ लेके चलेंगे तो बहुत ज्यादा अच्छी चीजें उसमें एड ऑन की जा सकती हैं, क्योंकि आईएलए भी पाकिस्तान की, मैं समझता हूँ पाकिस्तान बार की भी, पंजाब बार की भी, बाकी बार की भी जरूरत है। अपनी जो मैं इसमें जो राय मैं वेलकम भी कर चुका हूँ, मुबारक भी दे चुका हूँ, लेकिन मैं अपनी एक राय जरूर देना चाहूंगा उसमें कि पीर साहब से मैं क्या एक्सपेक्ट करता हूँ। पीर साहब से मैं सिर्फ ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि सिर्फ इन्हीं की जेर सरपरस्ती, क्योंकि इनको कोई लालच नहीं है किसी चीज का, ओहदे भी इन्होंने देख ली हैं, मतलब अपनी इज्जत भी देख ली है, सारा कुछ इन्होंने एंजॉय कर लिया है, कोई लालच नहीं है इनको। तो मैं समझता हूं कि इस प्रोफेशन की जो है ना इंटेग्रिटी, उसको बहाल करवा दें बस, उस इंटेग्रिटी में जो आज तक इश्यूज हुए, पीआईसी वाला है, आज भी मैं एक मीटिंग में था, यकीन करें कि एडवर्ड मेडिकल कॉलेज बोर्ड की मीटिंग में था, तो वहां पे भी सिर्फ एक चीज डिस्कस हुई कि लॉयर्स ऐसे नहीं हो सकते। तो मुझे पता है कि पीर साहब की मौजूदगी में वाकई खुदा की कसम लॉयर्स ऐसे नहीं हो सकते जैसे वो थे, और इंशाल्लाह ताला मुझे यकीन है कि हमारी इंटेग्रिटी, हमारी वैल्यूज बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन रहेंगी, और खूबसूरत से लोग जनाब मिर्जा सफदर इकबाल साहब, हमारे चेयरमैन साहब,
ठीक है, इनकी मौजूदगी में, इनकी राय, दी हुई राय में इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान में जो वकार था वकालत का, वकला का, वो बहाल होगा इंशाल्लाह ताला। बस यही मेरी ख्वाहिश है। सब दोस्तों का बेहद शुक्रिया। मैं अब इजाजत ले रहा हूँ, मुझे असल में एक घंटा पहले आ गया था, मैं सारे वकला ही बैठे हैं, वकील तो एक को दफ्तर में बिठाना बड़ा मुश्किल होता है और कितने बैठे हैं, और मैं मेंबर पंजाब बार काउंसिल भी हूं। विद द परमिशन ऑफ अपना प्रेसिडेंट सज्जाद कियानी साहब एंड मिस्टर सदर इकबाल साहब, हम पीर साहब को इंटरनेशनल एसोसिएशन के बिहाफ पे एक स्वीनियर पेश करना चाहते हैं, ताकि हम तमाम दोस्त मिल के इनकी एक टोकन ऑफ लव, आज के जो चीफ गेस्ट ऑफ द डे है पीर मुसू चिश्ती साहब, हम उनको मुबारकबाद पेश करते हैं। मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल इलेक्ट हुए हैं, तो हम उनको एक स्वीनियर पेश करेंगे और फूलों का बुके पेश करेंगे। सो शुक्रिया सर, बाकी हम कंटिन्यू रखेंगे, बाद में पीर साहब को हम इजाजत दे देंगे। इसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा हालत नवाज गुमन साहब से, अब्दुल लतीफ साहब से, सेक्रेटरी जनरल जेबर नवाज भाई साहब से, असल अली कादरी साहब हमारे एडिटर हैं वो आ जाए, ताकि साकिब चिश्ती साहब आ जाए सर। चेहरे पे रौनक, लोग कहते हैं दीवार का हाल अच्छा है। मिस्टर प्रेसिडेंट राना साहब बहुत शुक्रिया, आप बहुत बहुत ही शुक्रिया आप भाइयों का। मैं काफी सारे लोगों का नाम भी, आपका नाम भी नहीं ले सका क्योंकि मुझे विंडो नजर नहीं आ रही थी, वो पॉप अप हो रहे थे, आपकी आवाज आ रही थी वैसे। तो मौलाना साहब का बहुत शुक्रिया, ये अपना बैठे हैं शेख साहब, इमरान शेख साहब, आज तो फर्क नहीं, मिर्जा साहब और आप में फर्क नजर नहीं आ रहा आज। बहुत शुक्रिया, क्या आ रहा था, मिर्जा साहब के साथ मिलाना हमारे लिए एजाज की बात, अल्लाह हू अकबर, बहुत शुक्रिया। मिर्जा साहब हमारे उसके साथ बाकी जितने भी अहबाब हैं, मैं तो आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। और थोड़ा फिर एक दफा, फिर वो चले गए थे अपना पीर साहब, उनसे माजरत भी करनी थी कि एक अनएक्सपेक्टेड टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वो टाइमली ऑनलाइन नहीं हो सके। तो मलिक साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं, वाजिद मलिक साहब हमारे सीनियर सॉलिसिटर हैं यूके में, तो आपका भी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माय विद परमिशन ऑफ प्रेसिडेंट सर, मैंने कोशिश की थी ज्वाइन करने की, आई वाज वेटिंग फॉर अबाउट 45 मिनट्स एंड नो वन लेट मी इन, तो मैंने छोटा सा क्लिप उस वक्त बना के आया था, आई शुड अपलोड इट। मीनवाइल अपना दूसरा मैसेज आ गया कि जी ट्राई टू गेट ऑन विद इट, तो मैं गाड़ी चला रहा था तो अभी साइड पे पुल किया मैंने, तो मैंने कहा चले ज्वाइन करते हैं। बहरहाल मैं उनको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ अपने दिल की अथाह गहराइयों से, एंड वी आर लकी इनफ दैट वी हैव अ पर्सन लाइक मिस्टर चिश्ती साहब, तो उनके स्टैचर का हमारा जो है एक मेंबर है माशाल्लाह से, और वो पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर मुंतखब हुए हैं, साथ ही चेयरमैन फाइनेंस कमेटी पाकिस्तान बार एसोसिएशन, एंड वी आर प्राउड ऑफ हिम एंड ही इज प्राउड ऑफ एलए फैमिली। और आई एम थैंकफुल टू मिस्टर आशिक अली राणा साहब, गुमन साहब एंड आवर अदर फ्रेंड्स दोज हु हैव कंट्रीब्यूटेड टू दिस इवेंट टुडे, सो मेरी तरफ से आप सबको भी मुबारकबाद। And I'm really sorry कि मैं उस तरह से इवेंट को ज्वाइन नहीं कर सके, that's I should have done it earlier, लेकिन somehow it was technical error, वरना हम fully participate करते। Thank you very much indeed. Now you carry on as normal. Which Thank you आपका मलिक साहब कि आपने। I am humble sir, I am humble that बिल्कुल I'm really humble for that। मैं आप सब दोस्तों का एक दफा फिर शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, जिनमें हबीब रहमान जुबैरी साहब, आशिक अली राणा साहब, खालिद गुमन साहब बैठे हैं, अकाउंटेंट साहब बैठे हैं, फाखर रजा मौलाना साहब, और ऑब्वियसली खालिद गुमन साहब, दोबारा उनके नाम ले रहा हूँ, बाकी जिन लोगों ने हमें ज्वाइन किया था, आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया सर, और आप के टाइम का, उसके साथ साथ इसको ऑर्गेनाइज करने का इफेक्टिवली, ये एक
आपकी तरफ से पहला सेशन था, आई वुड इफ यू वुड आस्क मी टू गिव अ स्कोर देन आई वुड गिव इट आई थिंक 10 out of 10. थैंक यू योर ऑनर, थैंक यू वेरी मच. आप सब लोगों का मेरी तरफ से और मेरी तमाम टीम की तरफ से और आप यूके के तमाम दोस्तों की तरफ से, कनाडा के दोस्तों की तरफ से, कि आप लोगों ने जो जिन लोगों ने भी हमें यूट्यूब पे ज्वाइन किया, वेबिनार पे ज्वाइन किया, थैंक यू वेरी मच. जज़ाकअल्लाह सर. अस्सलाम वालेकुम.